हेलो फ्रेंड्स, हाँ ये आप सही देख रहे हो, ये स्ट्रगल इज़ रियल वाली बात हो रही है। हम लोग गए थे लास्ट वीकेंड, वैसे हमारा लॉन्ग वीकेंड था, तो हम गए थे रज़ाइना से 140 किलोमीटर दूर जगह है ग्रैंडफिल। वहाँ पे हमारे कुछ फैमिली फ्रेंड्स रहते हैं। वहाँ जाके हमें पता चला कि जो टेम्परेचर है वहाँ पे 11 डिग्री है। उस टाइम रज़ाइना का जो टेम्परेचर था इवनिंग में वो था 22 डिग्री। तो हमने डिसाइड किया कुछ बॉनफायर करके बाहर कुछ कुकिंग करके खाने का। जिस घर में हमारे फ्रेंड्स रह रहे हैं अभी, उनका जो बैकयार्ड है वो बहुत प्यारा है। एक्चुअल में वो ओपन बैकयार्ड है और उसके पीछे छोटी सी एक रिवर है जो अभी रात में दिख नहीं रही। तो हमने डिसाइड किया यहीं पे ही आग लगाने का। तो देख रहे हैं आप लोग स्ट्रगल हमारा। सो फाइनली हम लोगों ने यहाँ पे सूखी लकड़ियाँ निकाल ही ली कहीं ना कहीं से। सब लोगों ने अपने अपने एफर्ट्स लगाए। सो फाइनली सक्सेस। बड़े जतन किए पर मज़ा बहुत आया। ये जो नाइट थी ये मेरी शायद सस्केचुअन में पहली ऐसी नाइट आउट होएगी जो कि हम लोग पूरी रात बाहर ही रहे। घर के अंदर कोई भी नहीं गया, बस यहीं पे बनाते रहे, खाते रहे और बातें करते करते पता ही नहीं चला कब सुबह के 5 बज गए। उसके बाद में हमने डिसाइड किया, सस्केचुअन के अंदर एक जगह है जो कि डेजर्ट है। लगता है ऐसे कि ये दुबई या फिर राजस्थान का कोई हिस्सा है, पर ये कनाडा का ही एक पार्ट है। वो वीडियो मैं आपको दिखाऊंगी नेक्स्ट वीडियो में। और इस समय मैं बनी थी साग की चौकीदार और वो सारे अंदर गए मैरिनेट करने के लिए। चिकन नहीं, पनीर मैरिनेट करने के लिए। और मैं यहाँ पे चौकीदार बन के बैठी थी क्योंकि मेरा काम था इसका ध्यान रखना, आग को बुझने नहीं देना। पर गाइस सही बताऊँ, बहुत सही था ये एक्सपीरियंस जो था मेरा, बहुत अच्छा रहा। और ये लेके आए हैं मटेरियल मैरिनेट करके, और यहाँ पे हमारा खाना पीना स्टार्ट हो गया। वैसे ये जो नाइट थी इसने मुझे कुल्लू मनाली के ट्रिप की याद दिला दी। वहाँ पे भी ट्रैकिंग के टाइम ऐसे ही करते थे हम लोग। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू फॉर वॉचिंग।